नमस्कार दोस्तों, सोम जीवनी सिरप यानी कि सोमासो और अमस्था अवले, ये दोनों आयुर्वेदिक दवाइयाँ खांसी, सांस कितना भी पुराना हो, इनके लेने से बिल्कुल ठीक हो जाता है। छाती में बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। छाती की जकड़न यानी कि फेफड़ों में, सांस की नली में कोई भी बलगम हो, बिल्कुल बाहर निकाल देता है। सर्दी जुखाम या दमा, अस्थमा का बार बार दौरा पड़ता हो, उनको बिल्कुल ठीक कर देता है। धन्यवाद।